जुली कह आमे कुआडे जाउछु भाई को छाड़ियो भाई कुआडे जाउचंती भाई अरे 4-5 घंटा ए टाइम हे गलानी अब एसे 5 वर्ष पई तो आउ किछि कह जे पूरा देखि पारथे से किछि कहि पारुनी पूरा दुखी सांग रहन बहुत दिन पर या सत्र आज देखाई छी या घर जळेश्वर आ भल तो हेलो हाय नमस्ते भले था समस्ते मु सौरभ स्वागत जनाऊँ मो यूट्यूब चैनल ओडिया ब्लॉगर सौरभ आई होप कि आपण मैंने समस्ते भले अच्छा फ्रेंड्स आज दमदार ब्लॉग को गोटे नुआ स्टाइल स्टार्ट करवा इयरफोन लगातु प्राइस को फुल स्क्रीन करंतु आ किसी समय पर सब किसी भूली जातु मुझे आपण साथी आपण अच्छा मो साथी आमे दुई जन अच्छु आज यही दुई जन साथी जूली और चिंटू भाई फ्रेंड्स आमे आज बाहर छु मु अच्छी मो साथी जूली चिंटू भाई एपटे कालियादा और लिटू भाई अच्छा गोटे जिनस आने जाऊँ तो आज चिंटू भाई जाऊँच हैदराबाद आज नुहे काली जी आज भुवनेश्वर जी तो आम आसचु आज छाड़ापी स्टेशन रे जूली अच्छी जूली किसी कह केतले किस तो आमर ट्रेन अच्छी 12टा बेले तो एबे हो गलानी 11टा तो एबे जाऊँ स्टेशन चलतु स्टेशन रे देखा कालियादा सुस्थ अच्छ तो तुम ब्लॉग आसला देखी तो ना देखी न यहाँ ब्लॉग आसी ये भी देखी आपण मैंने समस्त देखी ने यहाँ टोटो जब दरकार तो मो डिस्क्रिप्शन लिंक रे नंबरटा अच्छी कॉल करेंगे तो चलतु स्टेशन रे देखा हे फ्रेंड्स आम ए जाऊँ तो ये देखो चिंटू भाई बस जूली आगे लिटू भाई अच्छा सेपटे कालियादा टोटो तो आम जुआड़े भी जाऊँ टोटर ही जाऊ तो आज आम कुआड़े जाऊँ जूली कह जूली कह आम कुआड़े जाऊँ भाई को छाड़ियो भाई कुआड़े जाऊँगी भाई हैदराबाद जाऊ तो चिंटू भाई आमर हैदराबाद जाऊँगी देखिपे मन में टिके दुख रही लगुच हल्का दुख अच्छी कि तो केना जाऊ टे कह दियो कौन पर जाऊ कह टे जल्दी केना जाऊ कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। तो ये जाऊँ पढ़िया से पढ़िए तापर चाकरी करेंगे पैसा पठेबे मोटे नुआ मोबाइल आनी तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। तो आम जाऊँ देखा एबे जीवा जलेश्वर स्टेशन से आमर ट्रेन अच्छी जीवा भुवनेश्वर आम भी फ्रेंड्स एबे आम स्टेशन रे पहुँच जाइए तो ये आम जलेश्वर स्टेशन रही ट्रेन आउ केते समय अच्छी लिटो ट्रेन आज पाखापाखि 4-5 घंटा आउरी 4-5 घंटा ए टाइम हो गलानी अब एस नुहे ये टे तो जानते कहते 1:44 हो गलानी आ 15 मिनिट अच्छी तो आम ए 4 जन चलीचु सबू चिंटू भाई को छाड़िया 3 जन आसछन्ती 3 जन पुणी तो गाड़ी आसी सी भी कालियादा अच्छा 4 जन तो बैग भी बहुत सारा अच्छी से आम समस्त आसचु आ ब्लॉगटा भी होगला जहाँ भी चिंटू भाई केते दिन चिंटू भाई लास्ट समय कह दियो तुम केते दिन जाऊच 5 वर्ष 5 वर्ष से माने तो फैमिली प्लानिंग पूरा पूरा सबू सेठी सब अच्छी तो ये कहते सबू से पूरा सेट करके सी आसवे आ 5 वर्ष पर तो ये आम बहुत अफसोस करूँ तो पलैले तो देखा जाऊ चलतु सेपटे 3 नंबर तो ट्रेन आसो तो चलतु तो D5 अच्छी ना D5 सीट मोबाइल देख 18 नंबर सीट और चलतु एपटे मालगाड़ी गोटे आसुची स्टेशन आसला बेलू टे यही आग रबार आम जाइए काशी आपण तो ब्लॉग देखी आज पुणी माने 8 दिन बीतीगला आग रबार काशी जाऊे आज चिंटू भाई जाऊँ ट्रेन की साउंड तो आग रबार काशी जाऊे रबार चिंटू भाई जाऊँ हैदराबाद मनीष जीवनी आज एठी काली सेठी ये जूली भी ता भाई को छाड़ता है बहुत दुखरे अच्छी तो ये आम लिफ्ट रे जीवा जलेश्वर नुआ लिफ्ट हो तो चलतु लिफ्ट भीतर को जीवा फ्रेंड्स आम ये बसचु दुख सुख हो चिंटू भाई आम साथ 25 दिन है पूरा आसी पूरा मिसी जाइए तो आज जाऊँच बहुत दुख लगुच मत
ଆଉ ଏମାନଙ୍କୁ ବି ଦୁଃଖ ତୁମକୁ ଦୁଃଖ ଟିକେ ଅଛି ତୁମର ନାହିଁ ଆଦି ଓ ତାଙ୍କର ଦୁଃଖ ନାହିଁ ସେ କହୁଛନ୍ତି ପାଠ ପଢ଼ିତେ ଯିବ ପଇସା ଇନକମ୍ କରିବ ତ ଦୁଃଖ ନାହିଁ ଆଉ ଇଏ ତା ଝୁଲି ଆଉ ଏଠି ଚିଣ୍ଟୁ ଭାଇ ବସିଛନ୍ତି ଦେଖୁଥିବେ ପୁରା କାନ୍ଦି ଗଲେଣି ଇଏ ତାକୁ କୁଣ୍ଢେଇ କୁଣ୍ଢେଇ କାନ୍ଦୁଛନ୍ତି ପୁରା ଚିଣ୍ଟୁ ଭାଇ ଆଉ କିଛି କୁହ ଟିକେ ଝୁଲି କିଛି କହ ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏବେ କହିବ କ'ଣ ତ ଭାଇନାରେ କିଛି କହ ଏତେ ଦିନ ଥିଲା ତତେ କ'ଣ ଦେଇଛି କି କିଛି ଦେଇନି କ'ଣ ହେଇଛି କିଛି ଦେଇନାହିଁ ପଇସା ନେଇକି ଯାଇଛି ପଇସା ନେଇକି ଯାଇଛନ୍ତି ଚିଣ୍ଟୁ ଭାଇ ତୁମେ ୟା ପାଖରେ ଫେର ପଇସା ନେଇକି ଗଲ ଯିବା ବେଳେ ତ ଆଉ କିଛି ସ୍ମୃତି କିଛି ଛାଡ଼ି ଦେଇଗଲେ କହ କିଛି ସ୍ମୃତି କିଛି ଛାଡ଼ି ନାହିଁ ଟି ସାର୍ଟ ଗୋଟେ ଛାଡ଼ି ଯାଇଛ ବର୍ଷେ ପାଇଁ 5 ବର୍ଷ ପାଇଁ 5 ବର୍ଷ ପାଇଁ ହଁ ହଁ ଆଉ କିଛି କହ ଯେ ଥିଲା ଗୋଟେ ଭାଇଟା ଦୁଃଖ ଲାଗୁଛି ସବୁଦିନ ଗୋଟେ ପୁରା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସେ କିଛି କହିପାରୁନି ପୁରା ଦୁଃଖିତ ଅଛି ଚିଣ୍ଟୁ ଭାଇ ବି ପୁରା ଛଳ ଛଳ ଆଖି ହେଇଯାଇଛି ତ ଦେଖାଯାଉ ଏଇ 3 ନମ୍ବର ତ ଆମେ ଅଛୁ ଏଇଠି D5 ଲାଗିବ ଆଉ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପରେ ତ ଟ୍ରେନ୍ ଆସିବ ଯିବେ ସିଏ ଆଉ ଆମେ ତ ଯିବାନି ଏଇଠି ଛାଡ଼ିକି ପଳେଇବା I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction, only one way to describe. फ्रेंड्स ये आम चिंटू भाई एवं पलैबे चिंटू भाई अब लास्ट रे देखा तो जाओ ये उठे आ D5 थिला सीट तो ये हूँ धौली एक्सप्रेस जी D5 केतन तो ये मो सांग रोहन बहुत दिन पर या साथ आज देखाई या घर जलेश्वर भल तो सब बहुत दिन पर देखा कौटे आस पेशी को छाड़िया आसला आम भाई भी सही ट्रेन में जाऊँ तो जाओ देखा भल है फ्रेंड्स तांको तो आम छाड़ी आसिलु से भी पलैले झुली आउ काले से गाड़ी में अच्छा आम टे आसु लिटू भाई झील जो जानू टे साइकेल देखिए से साइकेल चलेब गोटे वर्षर होती छोट साइकेल देखिए नवा ये बस गड़े बस तो देखा चलते साइकेल